क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप किसी को उबासी लेते हुए देखें और आपको ही उबासी आ जाए? थके हो चाहे ना हो, बस एक नजर देखने से ही आप भी उबासी लेने लगते हैं। इसकी वजह है मिरर न्यूरॉन्स। जो देखा वही महसूस किया, बिना सोचे बिना समझे। ये एक इमोशनल कनेक्शन का सबूत है। जब आप किसी को उबासी लेते देखते हैं तो आपके दिमाग के न्यूरॉन्स तुरंत एक्टिव हो जाते हैं। और अब सच बताइए, वीडियो देखकर आपको उबासी आने लगी ना?